had learned the text mode. It means you are typing some commands and then you are getting the input outputs, right? When you are typing the commands, you are getting your outputs. But now, when you are going to type some command using graphic mode of the QBasic, you can actually draw something. Okay? Have you ever drawn a line in the MS Paint? Or in your notebook? Or anywhere else? Yes, ma'am. Yeah. Yes. Similarly, yeah. In QBasic also, we can draw, okay, using the graphic mode. For that purpose, I'll show you my screen. Okay, just a moment, please. Yeah. Is it visible, this blue window? QBasic window? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And ma'am, we are not able to use the chat box because it is showing that Sumandeep ma'am is not in the meeting. Now you will be able to use it. Yeah, Jitesh is sending the messages. It means no, ma'am. No, ma'am. I'm. Ma'am, we are audible. Ma'am, I am not able to use it. Yes, ma'am. Ma'am, we are audible. We are able to use. Actually, sir, what happens may be problem on your side because Shitesh is sending me the messages, which means he is able to send the messages, he is able to use the chat box, right? It's not like I can allow one person or two. Either it is enabled for all or disabled for all, right? Okay, now it is working. Fine. Okay, beta. Yeah, you can use that. Okay, so this is your graphic window. This is your QBasic screen, right? And what's going on in this, as you can see, there is a window where you need to type the commands actually. And for using graphic mode, you need to switch this mode. By default, jo bhi aapka screen mode hai, aapko usko switch karna padega taki aap drawing kar sake. Theek hai? For drawing purpose, we are most commonly jo screen mode use hota hai, that is screen 12. Theek hai? Screen 12 हम किस पर्पस के लिए यूज करते हैं, लेट मी टेल यू. व्हेनेवर वी नीड टू ड्रॉ समथिंग यूजिंग क्यूबेसिक, वी विल बी यूजिंग दिस स्क्रीन 12. अब स्क्रीन 12 है क्या? स्क्रीन 12 बेसिकली हमें हेल्प करता है अपनी आउटपुट विंडो को, जो हमारी आउटपुट विंडो आ रही थी ना. अब मैं आपको डिफरेंस भी दिखाऊंगी दोनों में, कि दोनों अलग अलग स्क्रीन मोड यूज करने से अलग अलग विंडोज कैसे आती है. आउटपुट विंडो का साइज ही चेंज हो जाएगा बिल्कुल. सिर्फ इसी को रन करते हैं. अभी मैंने सिर्फ स्क्रीन 12 लिख के इसको रन करते हैं. अब यू कैन सी यहाँ पे ओके लिखा आ रहा है. ओके मींस देयर इज नो एरर इन दिस लाइन. ओके, सो लेट्स रन इट. मैं इसको रन कर रही हूँ तो नीचे लिखा आ रहा है क्रिएटिंग exe प्रोग्राम. और ये लुक एट दिस, ये मेरी आउटपुट स्क्रीन आ गई ना. लुक एट द साइज ऑफ दिस आउटपुट स्क्रीन. ये साइज में काफी बड़ा है, राइट? अगर मैं इस आउटपुट विंडो को क्लोज कर देती हूँ, इंस्टेड ऑफ 12 now I'm typing 7. ठीक है, screen mode 7. What will happen then? I'm going to run it again. Using F5 key also you can run the program. Okay? Now look at this output window. Although दोनों ही screen mode से आप graphics create कर सकते हो, draw कर सकते हो, but the only difference is उनका जो screen का जो size है वो कम हो जाएगा. इट्स एग्जैक्टली लाइक हमें ड्रॉइंग के लिए हम चार्ट पेपर पे भी ड्रॉइंग कर सकते हैं और ड्रॉइंग की नोटबुक के छोटा सा पेज लेके उस पर भी ड्रॉइंग बना सकते हैं. A4 साइज के पेपर पे भी ड्रॉइंग बना सकते हैं, राइट? सो सिमिलरली वी आर हैविंग डिफरेंट आउटपुट स्क्रीन दैट वी कैन यूज टू क्रिएट आवर ड्रॉइंग. ओके, अब यहाँ पे ड्रॉइंग बनाने के लिए वी आर लाइक MS Paint में तो हमारे पास टूल्स होते थे ना, हम ब्रैक करते थे, ड्रॉ कर लेते थे. बट नाउ वी आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ सच ग्राफिक टूल्स. So we need to write the command, okay? We need to write the command to draw the any figure on your screen, right? अब वो शो करने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, एक आपको ग्राफ पेपर दिखा रही हूँ. So here you can see a graph paper on my screen. Are you able to see this? So थोड़ा सा zoom करके मैं पूरी screen पे ले आती हूँ. Okay. Why I'm unable to? चलिए, अब विजिबल है सबको पूरा एक ग्राफ पेपर. ये नॉर्मल ग्राफ पेपर है जो हमारे पास हमारी ग्राफ नोटबुक्स में भी होता है. मैथ्स में हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं ना, वैसे एक ग्राफ पेपर ही है. मैंने क्यों ये डिस्प्ले कराया, जस्ट टू मेक यू गाइस अंडरस्टैंड
कि क्यू बेसिक एक्चुअली में काम कैसे करती है। अब स्क्रीन मोड जहां पे मैं ले रही थी अपना 12 वाला, उसमें क्या आ रहा था, मेरी सपोज करो स्क्रीन साइज इतना आ रहा था, ठीक है। ये स्क्रीन साइज किसमें आ रहा था, स्क्रीन 12 जब मैं यूज कर रही थी, क्योंकि उसका साइज बड़ा है। उसके ऑपोजिट जब मैं स्क्रीन 7 यूज कर रही थी तो क्या आ रहा था, मेरा स्क्रीन का साइज सिर्फ इतना सा रह गया। दोनों में डिफरेंस क्लियर हो रहा है, स्क्रीन के साइज में लुक एट दिस, इन दो बॉक्सेस के साइज में कितना ज्यादा डिफरेंस है, उतना ही डिफरेंस था हमारे उस स्क्रीन के साइज में, ठीक है। वो बिल्कुल ऑलमोस्ट हाफ रह जाता है, विड्थ वाइज भी और हाइट वाइज भी, दोनों तरफ से वो हाफ हाफ रह जाता है स्क्रीन 7 और स्क्रीन 12 के कंपैरिजन में। If you look at your book on your page number 47, you can see there are different many screen modes are given, like screen 1, screen 2, screen 7, 8, 9, 10, 11, 12 and 13 also, right? ये सारे screen modes जो है बेटा, हर एक screen mode में आपको different size visible होगा and number of colors supported भी जो है different होते हैं। अब number of colors का क्या मतलब है? सपोज आपने कोई ड्राइंग बनाई है या इंटरनेट से कोई पिक्चर डाउनलोड की है, जैसे मैंने अभी एक ग्राफ की पिक्चर इंटरनेट से डाउनलोड की है, अगर मैं इसका प्रिंट आउट लेना चाहूँ, राइट, अगर तो मेरे पास ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट आउट है, प्रिंटर है सॉरी, अगर मेरा प्रिंटर ब्लैक एंड व्हाइट वाला है तो मैं चाहे पिक्चर मेरी कितनी भी कलरफुल क्यों ना हो, बट मेरा प्रिंट आउट ब्लैक एंड व्हाइट ही आएगा, राइट। सिमिलर वे से अगर मेरे पास कलर्ड प्रिंट आउट है, उसी सेम पिक्चर का प्रिंट डिफरेंट आएगा, उसमें कलर्स भी आएंगे, राइट। तो इसी तरह से आपकी जो क्यू बेसिक है उसमें भी आउटपुट स्क्रीन में उसको कलर देखने पड़ते हैं, कितने कलर वो सपोर्ट करता है। जितने ज्यादा कलरफुल कलर्स वो सपोर्ट करेगा, उतने ही हम कलरफुल ड्राइंग बना सकते हैं अपने क्यू बेसिक में, क्लियर। अब हमने यहाँ पे अपने एक ड्राइंग बना के देखते हैं। अब लेट्स जस्ट सी, जो मोस्ट फेमिलियर और कॉमनली यूज होता है ना हमारा स्क्रीन मोड, दैट इज 12, क्योंकि उसमें 16 कलर सपोर्टेड होते हैं, दैट इज मोर देन इनफ फॉर अस, राइट। मोस्ट ऑफ द कलर्स हमारे इसमें कवर हो जाते हैं, इसलिए हम जो सबसे ज्यादा यूज करते हैं दैट इज आवर स्क्रीन नंबर 12, ठीक है। अब कुछ स्क्रीन मोड ऐसे हैं जिसमें सिर्फ दो कलर चलते हैं, वी कैन से ब्लैक एंड व्हाइट ओनली, राइट। सो वी नीड टू बी वाइज व्हाइल चूजिंग आवर स्क्रीन मोड, एंड आई विल सजेस्ट टू यूज स्क्रीन 12, ओके, बिकॉज आई पर्सनली यूज स्क्रीन 12 and it works really well, okay. So now if you turn your page on the page number 48, you can see there is medium resolution given and high resolution given. Ab dono mein farak kya hai? Sabse pehla farak hai unke pixels mein. If I'm going to suppose I'm going to take this picture only, okay, I'm using text tool to write some text. Ab suppose iski height aur width ke bare mein main likhu, ठीक है, जो बुक में गिवन है मैं वैसे एज इट इज टाइप कर रही हूँ, जस्ट टू मेक यू गाइस अंडरस्टैंड, ओके। अब यहाँ पे मैंने 160 और 100 ले लिया, इसको थोड़ा साइज कर देते हैं, या अब सपोज इसकी हाइट और विड्थ जो है 160 और 100 है, ठीक है, छोटे वाले बॉक्स की, तो दैट विल बिकम योर मीडियम रेजोल्यूशन। ये सेंटर पॉइंट लिया उन्होंने, एक्चुअली नॉट दिस वन, लेट मी जस्ट राइट द एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स। इसका साइज क्या होता है, दैट इज 320 by 200, ये इसका ओरिजिनल साइज होता है आपकी मीडियम रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन में। इट मींस 300 पिक्सल्स आप 300 पिक्सल्स और 200 पिक्सल हाइट और विड्थ वाइज आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। हाइट वाइज 200 पिक्सल होंगे और 300 पिक्सल होंगे आपके विड्थ वाइज। सिमिलरली अगर आप बड़ी स्क्रीन, दैट मींस स्क्रीन नंबर 12 वाला मोड यूज कर रहे हो, ये बड़ा वाला बॉक्स, दिस विल बिकम योर हाई रेजोल्यूशन। अब हाई रेजोल्यूशन क्यों, क्योंकि स्क्रीन का साइज है 640, ब्रैकेट में लिखते हैं 640 by 200, ठीक है। ऑल्दो या इट्स 200, ऑल्दो ये वाले पिक्सल जो है जस्ट वेंट अप, ओके, सो दैट्स 640 200, ओके, और ये मैं पूरा डिस्प्ले करवा रही हूँ, ओके। सो ये है साइज हमारी जो हाई रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन है ना, ये उसका साइज है। इफ यू नोट वन थिंग, इन दोनों में जो लास्ट वाला है वाई के कोऑर्डिनेट्स, विच इज 200, दैट इज कॉमन फॉर बोथ द स्क्रीन, राइट। बट जो इनकी विड्थ है वो दोनों में डिफरेंट है, डिफरेंस कितना है, डबल ऑलमोस्ट। इफ यू सी दिस मीडियम वन इट्स 320 ओनली,
But if you see the high resolution, it's 640, which means exact double, right? So this is how they both are different. Is it fine? Is it clear now? Okay. So ab bari aati hai pixels ki. Okay, let me know your views first on this. What do you think? What is pixel? Yeah. So as you can see, there is a picture of flowers. अब इन दोनों पिक्चर में पिक्सल्स का फर्क है. Although दोनों की पिक्चर सेम है, दोनों में सेम फ्लावर्स है, नंबर ऑफ फ्लावर्स सेम है, नंबर ऑफ कलर सेम है, बट द डिफरेंस इज बिटवीन द पिक्सल्स. और पता कैसे चलेगा पिक्सल्स में डिफरेंस है? इफ वी जूम दिस. अब मैं इस पिक्चर को जूम कर रही हूँ, ठीक है? जस्ट लुक एट दिस कैरफुली. ओके, जब मैंने इस पिक्चर को अपने जूम किया, आर यू एबल टू सी दिस सेंटर पार्ट ऑफ दिस फ्लावर? यहाँ पे भी हमें विजिबल हो रहा है ना, बी पूरा विजिबल हो रहा है, उसके विंग्स विजिबल हो रहे हैं. आपको विजिबल हो रहे हैं? यस यस यस. ओके ओके, दैट्स गुड. या सो दिस इज विजिबल टू यू, राइट? बट इफ ऑन द अदर हैंड इफ वी सी आवर सेकंड पिक्चर, लुक एट दिस, ये जो सेंटर पार्ट है इस फ्लावर में वो विजिबल ही नहीं है प्रॉपर, राइट? इट जस्ट मिक्स अप हो गया. कलर विजिबल हो रहा है, बट एग्जैक्टली क्या रखा हुआ वहां पे, क्या चीज है वहां पे, कुछ विजिबल नहीं हो रहा, राइट? सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन अ गुड पिक्चर एंड अ लो क्वालिटी पिक्चर. लुक एट दिस, ऑल द दोनों में सेम था. ध्यान से देखो बेटा, एक बार जब हम इसको जूम कर रहे हैं तब भी हमें सेंटर पार्ट विजिबल हो रहा है. इसके सेंटर में एक पार्ट है, उसके साइड में छोटे छोटे नजर आ रहे हैं ब्राउन कलर, राइट? बट इफ वी सी दिस पिक्चर, इसमें पूरा वो मिक्सअप हो गया. क्यों? क्योंकि इसकी पिक्चर क्वालिटी लो थी. अब इसकी एक और एग्जांपल दिखाती हूँ आपको. Yes, so this one also, or I'll just share with this. Okay, so if you see, if you're going to search on the internet just pixels, difference between the pixels, you will be get to know various this. Ab look at this. Ab ye do pictures hain. Ab yahan pe jo hai 10 ppi, 10 ppi matlab pixels per inch kitne hain? 10 hai pixels, but yahan pe 20 pixels hai. Now tell me, kiski quality better hogi according to you? 10 वाले की या 20 वाले की? Come on, type me 10 और 20. अब यहाँ पे मैंने पिक्चर शो करी है 10 और 20. एक में पिक्सल्स जो है 10 पिक्सल्स में पर इंच आ रहे हैं, दूसरे में 20 आ रहे हैं. सो दोनों में से किसकी क्वालिटी बेटर होगी, 10 की या 20 की? ओके, सो देयर इज अ मिक्सचर ऑफ आंसर्स. ओके फाइन, लेट मी सेव दिस पिक्चर एंड देन शो यू. ओके, सो पिक्चर डेंसिटी नाम से हम इसको सेव कर लेते हैं एंड देन आई एम गोइंग टू ओपन इट. फाइन, नाउ लुक एट दिस. अब किसकी क्वालिटी बेटर है दोनों में से अभी पता चल जाएगा. इसको जूम करते हैं थोड़ा सा. लुक एट दिस, ये सर्कुलर फॉर्म में जो था इतना गैप नजर आने लग गया. नीचे जा रहा है, फिर इधर आ रहा है, फिर नीचे जा रहा है, ठीक है? बट ऑन द अदर हैंड जो ये था 20 ppi था, ppi था, उसमें फिर भी कर्व बनी हुई है. साइड में आप देख रहे हो एक कर्व फॉर्म में वो नीचे नीचे आ रहा है. अब बताओ किसकी क्वालिटी बेटर है. ये सर्कल बनाने की कोशिश की उन्होंने यूजिंग द पिक्सल. अब सर्कल में कौन सा ज्यादा सर्कल लग रहा है? ये ज्यादा बेटर सर्कल लग रहा है, ये वाला, ये 10 वाला है जिन्होंने 10 आंसर दिया था. लुक एट दिस 10, ये आपका हाफ सर्कल विजिबल हो रहा है हमारी स्क्रीन पे, ठीक है? दिस क्वालिटी इज बेटर सर्कल की या फिर दिस वन, कौन सी क्वालिटी बेटर है? नाउ टेल मी. Type your answers again and I want to see आपका opinion change हुआ या नहीं. 20. See, अगर मैं आपको कहती कि 20 वाली better है तो शायद आप believe ही ना करते. But जब मैंने आपको zoom करके आपको दिखाया, then you actually observe it and then you believe it कि yes 20 की better है quality. क्यों? क्योंकि हमें वो visible है ना, और जो चीज हमें visible दिखाई दे रही है हमें पता चल जाता है कि okay
दोनों में से कंपैरेटिवली दिस वन इज बेटर. अब ऐसा ही होता है जब हम एक अच्छी क्वालिटी का फोन परचेज करते हैं, कहते हैं इसका कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है. कैसे पता चलता है कैमरा क्वालिटी अच्छी है? अगर मोबाइल में नॉर्मली पिक ले, मोबाइल में ही देखे तो दोनों की क्वालिटी हमें सेम लगती है, राइट? अब हाई रेजोल्यूशन पिक कौन सी और लो रेजोल्यूशन पिक कौन सी कैसे पता चलेगा? जब हम वही पिक्चर अपनी एलईडी पे देखते हैं जूम करके. अब जो पिक्चर हमारे मोबाइल में थी हमें लगा तो बहुत क्लियर है, इट्स टू मच क्लियर, राइट? इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट वही पिक्चर अगर मैं अपनी स्क्रीन पे अपनी एलईडी पे देखूं तो वो पिक्चर मुझे ब्लरी नजर आने लगती है समटाइम, राइट? बिकॉज उसकी पिक्चर की क्वालिटी बेटर नहीं है, उसमें पीपीआई उसकी जो कम है, पिक्सल पर इंच है वो जो कम है, दैट्स व्हाई उसकी पिक्चर क्वालिटी डिक्रीज होगी, अपने आप डिग्रेड होगी जब मैंने उसको लार्ज स्क्रीन पे देखा, ठीक है? अब जितनी ज्यादा पिक्सल होंगे पिक्चर में उतना ही उसको जूम करने पर वो उसके पिक्सल फटेंगे नहीं और वो क्लियरली अब हमें विजिबल रहेंगे, ठीक है? सो ऑलवेज जब हमें अच्छी क्वालिटी की पिक्चर लेनी है उसमें पीपीआई ज्यादा बेटर होनी चाहिए. क्लियर? पिक्सल जितने ज्यादा होंगे उतनी ही पिक्चर की क्वालिटी बेटर हो जाएगी. अब बताओ रेजोल्यूशन में और पिक्सल में कोई डाउट है? एनी डाउट स्टिल हियर? किसकी रेजोल्यूशन बेटर होगी, किसकी पिक्चर में पिक्सल्स कितने होंगे, कौन सी बेटर है, एनीथिंग दैट यू वांट टू आस्क? कम ऑन बी क्विक इफ यू वांट टू आस्क समथिंग. ओके, श्योर श्योर. या रेजोल्यूशन इज बेसिकली पीपीआई. पीपीआई मतलब एक पर्टिकुलर यूनिट में, एक पर्टिकुलर एरिया में, जैसे पर इंच एरिया उसमें कितने ज्यादा पिक्सल्स हैं, दैट इज द रेजोल्यूशन. अमाउंट ऑफ पिक्सल्स पर इंच कितने हैं वो उसकी रेजोल्यूशन. आप क्लियर है गणेश? एनीबडी एल्स जिसको कोई डाउट है? श्योर यू हैव अंडरस्टूड इट? पिक्सल्स स्क्रीन रेजोल्यूशन. ओके, दैट्स गुड, दैट्स गुड. ओके, सक्षम इज हैविंग सम डाउट आई गेस, लेट मी आस्क हिम. यस सक्षम. यस मैम. मैम हमको मैम स्क्रीन स्विच कैसे करनी है, जैसे कि अभी हम स्क्रीन 7 यूज कर रहे हैं, फिर स्क्रीन 12 पे कैसे जाना है? ओके, इट्स वेरी सिंपल. जैसे अगर मुझे कुछ क्वेश्चन पूछना है, मैं स्विच कैसे करती, पहले पहले गौरीश से आंसर पूछा, उसने रिप्लाई कर दिया इमीडिएटली. मैंने पूछा ओके नाउ सक्षम इज हैविंग सम डाउट, मैंने स्विच कर लिया ना अपने आप ऑटोमेटिकली बोलकर. वैसे हम क्यू बेसिक में टाइप करके स्विच करते हैं. लेट मी शो माई स्क्रीन एंड देन आई विल टेल यू हाउ वी कैन स्विच दैट एक्चुअली. ओके, look at this. अब मैं यहाँ पे सिर्फ मैंने ये खोला हुआ. By default जो हमारी QBasic की स्क्रीन होती है वो होती है स्क्रीन जीरो, ठीक है? If there is a question which is a by default mode in the QBasic, स्क्रीन जीरो जो टेक्स्ट मोड बोला जाता है जिसको, ठीक है? स्क्रीन जीरो होता है. अब देखो यहाँ पे मैंने आपको दो चीजें करके दिखाई थी. पहले मैंने लिखा 12 और उसको रन कर दिया. रन करने के बाद मेरी आउटपुट स्क्रीन मेरे स्क्रीन पे विजिबल हो गई थी जो की ब्लैक कलर में थी, राइट? अभी फिर से आएगी. Look at this, इसका साइज चेक कर लो कितना बड़ा है ना. ये मेरी स्क्रीन 12 है, मैंने इसको बंद किया. स्क्रीन 12 की बजाय मैंने लिख दिया स्क्रीन 7. अब मैंने फिर से इसको रन किया. अब दूसरी स्क्रीन जो मेरी स्क्रीन पे आई उसका साइज छोटा था, राइट? उसका साइज छोटा है. Why? क्योंकि मैंने अपनी स्क्रीन स्विच कर ली है. ये हम स्विचिंग ही कर रहे हैं जब हम लिख रहे हैं ना स्क्रीन 7, स्क्रीन 12. दिस इज एक्चुअली वी आर डूइंग स्क्रीन स्विचिंग, ठीक है? हम जीरो मोड से कोई भी स्क्रीन लिखते हैं ना तो हम ऑटोमेटिकली, क्योंकि बाय डिफॉल्ट तो जीरो था, तो जीरो से हमने किसी और स्क्रीन मोड में गए हैं तो वी आर डूइंग स्क्रीन स्विचिंग. क्लियर? इट्स नॉट टू हार्ड, इट्स जस्ट राइट स्क्रीन और नंबर लिख दो कौन सी स्क्रीन आपको यूज करनी है और स्क्रीन स्विच हो गई, दैट्स इट. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कलर्स. अब जैसे कि हमने देखा कि स्क्रीन 12 में 16 कलर सपोर्ट कर रहा था, है ना? अब 16 कलर में उसको कलर के नेम्स नहीं याद रहते पहली बार, सो वी नीड टू लर्न इट्स कोड्स. ओके, सो यहाँ पे वैल्यूज हम लिखते हैं ऑलवेज. जैसे ब्लैक कलर यूज करना है तो जीरो, अगर ब्लू कलर यूज करना है तो वन नंबर लिखेंगे. ये नंबर कब लिखने हैं? जब हमने ड्रॉइंग करनी है. अभी स्क्रीन पे मैं नंबर लिख दूंगी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है? पर जब मैं इन कलर्स को यूज करूंगी किसी कमांड के साथ, सपोज हमने स्क्रीन नंबर 12 भी लेते हैं, स्क्रीन 12 ली, ठीक है? क्योंकि उसमें 16 कलर सपोर्ट कर रहे हैं तो मैं जो भी कलर यूज करूंगी वो यहाँ पे यूज हो जाएगा. अब मैं आपको एक कमांड करवाती हूँ, कलर कमांड. कलर कमांड पता कैसे होती है? जैसे पेंट में हम फिल विद कलर करते थे ना, वो बकेट होती थी पेंट वाली, जहां पे हम क्लिक करते थे वो कलर वहीं स्प्रेड हो जाता था. एमएस पेंट में ऐसे ही होता था,
अब यहाँ पे वो काम करने के लिए टू फिल कलर इन समथिंग वी नीड टू यूज दिस कमांड कलर कमांड. अब कलर कमांड के बाद आपको स्पेस देनी है, कलर लिख के स्पेस, और वो कलर का नेम लिखना है जो आप फिल करना चाहते हो, फोरग्राउंड में फिल करना चाहते हो. ठीक है, अब मैंने यूज करना, सपोज रेड कलर मैंने लिख दिया 12, कलर 12 फिल कर दी. अब देखते हैं इसकी आउटपुट कैसी आती है. इसको मैंने रन किया, रन करने के बाद लुक एट दिस, इसमें जो लिखा ना प्रेस एनी की टू कंटिन्यू, पहले ही व्हाइट कलर में आ रहा था, अब ये रेड कलर में आ रहा है. क्यों? क्योंकि मैंने उसको लाइट रेड कलर बोला है करने को. अब फॉरग्राउंड कलर मतलब फ्रंट पे जो कलर है वो ये कलर आ गया. अब जैसे फॉरग्राउंड कलर है वैसे बैकग्राउंड कलर भी होगा. अब सपोज मैंने रेड लिया, तो रेड के साथ कॉम्बिनेशन हम कर लेते हैं येलो का. ठीक है, तो मैंने लिख दिया लाइट येलो कलर 14. इफ यू गो एंड चेक योर बुक, उसमें कलर कमांड दी हुई है बेटा ऑन पेज नंबर 49, जस्ट सी दैट, उसमें ब्लू कलर से लिखा हुआ है. सिंटेक्स पहले ऊपर लिखा है, सिंटेक्स ऑफ कलर स्टेटमेंट, और ब्लू कलर में नीचे सिंटेक्स दिया कलर एफ. एफ मींस फोरग्राउंड कलर, जो फ्रंट पे कलर आए. जब भी आप कुछ ड्रॉ करोगे पेंसिल का या पेन का कलर वो वाला होगा. ठीक है, बट बी मींस बैकग्राउंड कलर, जो आपका पीछे वॉलपेपर आता है जो ब्लू कलर का फिलहाल आ रहा है अभी, है ना. तो उस तरह से बैकग्राउंड कौन से कलर का आएगा वो आपको देखना है. सो यहाँ पे मैंने फोरग्राउंड ले लिया लाइट रेड कलर का, जो जिसका कोड है 12. ठीक है, और मैंने बैकग्राउंड अपना ले लिया लाइट येलो कलर का, विच इज 14 कोड. अब इसको रन करते हैं. Now look at this. अभी सिर्फ यहाँ पे बार में शो कर रहे हैं. Why it is showing in just bar? Because अभी हमने कुछ ड्रॉ ही नहीं किया, राइट. सो कुछ लिखा नहीं है, आउटपुट पे कुछ आ नहीं रहा है, दैट इज वाई वो सारी आउटपुट्स यहाँ पे दे रहा है उसके स्टेटस बार के नीचे. तो अब येलो कलर का बैकग्राउंड आएगा, जो भी ड्रॉ किया हुआ आएगा दैट विल बी ऑफ लाइट रेड कलर. फाइन, इज इट क्लियर? इज इट क्लियर बेटा? कम ऑन, टाइप इन द चैट बॉक्स, इट्स ओपन फॉर यू. ओके ओके, वेरी गुड. या सो दिस इज हाउ वी कैन यूज दीज कलर्स इन आर ट्रैफिक मोड इन आर क्यूपीसी. Ma'am, how do we know the codes? Codes is already written in your book, beta. If you go and see your book, उसमें आपको एक पूरा टेबल बना हुआ है जिसमें 16 छोटे छोटे सेल्स बने हुए हैं जिसमें लिखा हुआ है 6 for brown, 15 for white, और ब्लैक का कलर कोड भी दिया हुआ इसी तरह से, right? Yeah. So from there you can, yes, Abhya, yes. Okay, so from there you can see these codes, okay? Yeah, okay. Now tell me, अब हम print करवा के देखते हैं कुछ. Print command सब नहीं करी हुई है? आपको पता है print command क्या होती है? किसको पता है print command क्या होती है? Just type yes if you have ever used or if you have ever learned about print command. Oh, that's good. Yeah, it means आपको करवाई हुई है ma'am. Fine. So let's start. प्रिंट कमांड यूज करते हैं. मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट. इफ आई एम मेकिंग एनी मिस्टेक यू शुड हैव टू करेक्ट मी, ओके, बिकॉज यू शुड बी अटेंटिव ना. ओके, मैंने लिखा हेलो और मैंने इसको प्रिंट करवाना. रन करते हैं, ठीक है. ओके ओके फाइन, चलिए इसको रन करके देखते हैं. अब देखते हैं प्रिंट हेलो होके आया या नहीं. लुक एट दिस, जैसे मैंने हेलो प्रिंट कराया उस हेलो का बैकग्राउंड आ रहा है येलो, क्योंकि मैंने यहाँ पे कलर 14 लिया बैकग्राउंड में, और उसका फ्रंट कलर जो हेलो लिखा है टेक्स्ट का कलर आ रहा है रेड कलर का, क्योंकि मैंने यहाँ पे 12 नंबर कोड यूज किया. अब क्लियर हुआ आउटपुट स्क्रीन पे कैसे आएगा वो? ओके, सो विद दिस हमारा कलर वाली स्टेटमेंट कंप्लीट हो गई है. एक और एग्जाम्पल इसकी करके देखते हैं. एक CLS का पार्ट है. CLS कमांड से क्या होता है, किस किस को पता है CLS क्यों यूज करते हैं? ऑल्दो इसमें बाय डिफॉल्ट अपने आप भी कुछ वर्जन में क्लियर स्क्रीन हो जाती है जब हम न्यू लाइक यहाँ पे करें प्रिंट करें हाय, ठीक है, डबल कोट्स के अंदर, और मैं जो हेलो मिटा देते हैं, ठीक है, ये वाली लाइन मिटा देते हैं. अब अगर मैं इसको रन कर रही हूँ तो लुक एट दिस, यहाँ पे हाय लिखा आ रहा है, सिर्फ पिछले वाला हेलो लिखा हुआ नहीं आ रहा, राइट. तो या वेरी गुड गौरिश, CLS इज यूज्ड टू क्लियर द आउटपुट स्क्रीन, बट यहाँ पे मेरी बाय डिफॉल्ट भी हो रही है. इफ
बाय डिफॉल्ट आपकी ना हो रही हो तो आपको CLS यूज करना पड़ेगा ताकि पिछले प्रोग्राम की आउटपुट हेलो मिट जाए और हाई विजिबल हो जाए. बट राइट नाउ इट इज विजिबल बाय डिफॉल्ट आल्सो. ठीक है, बट इफ इट नॉट देन वी नीड टू यूज CLS स्टेटमेंट टू क्लियर आउट आवर आउटपुट स्क्रीन. एनी डाउट टिल हियर? एनी डाउट टिल हियर? Nobody is having any doubt. Are you sure about it? चलो फिर फटाफट मैं आपको एक चीज दिखाती हूँ and just बताना मुझे कौन सी है इसमें. ये तो थोड़ा सा blurry है, यही वाला use करते हैं. ठीक है, आप look at this. Graph paper सबने use किया है, सबको पता है ना कैसे होता है ये 0-0 कहाँ से शुरू होता है और कहाँ से finish होता है. Okay, अब मैं आपको ना एक चीज बना के दिखाती हूँ, इसको याद रखना. ये है पूरा. Suppose that ये जो number है मेरा x इधर को है, ठीक है, horizontally x है और vertically this is y, ठीक है. अब इसको ना हम पिन नहीं कर लेते क्योंकि बार बार टेक्स्ट मोड चाहिए. यहाँ पे है कोऑर्डिनेट 0-0, ठीक है, कोऑर्डिनेट 0-0. अब मैं ब्रैकेट में नहीं लिख रही हूँ, यू शुड बी अवेयर. ओके, 0 x के है, 0 ही y के है. जैसे जैसे y नीचे जाएगा, सपोज यहाँ पे आ गया, तो y के कोऑर्डिनेट्स बढ़ रहे हैं. अभी x 0 ही है क्योंकि x तो आगे बढ़ा ही नहीं ना, हॉरिजॉन्टली तो आगे गया ही नहीं, तो x 0 ही रहेगा, ये 100 हो जाएगा. सिमिलरली यहाँ पे आ जाए अगर, तो x 100 हो गया और y 0 ही है क्योंकि वो y वहीं पे उसी पॉइंट पे खड़ा हुआ. राइट, अब मुझे बताओ अगर मुझे ये पॉइंट लेना हो, लुक एट दिस, ये पॉइंट, जस्ट गेस करो हॉरिजॉन्टली और वर्टिकल देख के इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, इसकी वैल्यू क्या होगी, x की वैल्यू कितनी होगी और y की वैल्यू कितनी होगी. कम ऑन गेस इट. अब देखो इधर को जा रहा है तो x की वैल्यू बढ़ रही है, नीचे की तरफ जा रहा है तो y की वैल्यू बढ़ रही है. अब मैं ना इधर गई ना इधर गई, मैं यहाँ पे आ गई सेंटर में, अब दोनों की वैल्यू कितनी कितनी होगी. यस जैस्विन, दैट इज फॉर योर नॉलेज. ओके, come on everybody must tell this. okay, ठीक है. अब मैं आपको ना एक पेंसिल लेके डॉटेड शो करती हूँ. लुक एट दिस, ये यहां पर है, तो यहां पर x की वैल्यू कितनी है. अब ये लाइन जो है x की वैल्यू के लिए होती है ना, तो यहां पे लिखो x की वैल्यू कितनी आ रही है. लुक एट दिस, x की वैल्यू कितनी है बेटा यहाँ पे, 100. गुड. और इसी पॉइंट पे अगर हम देखें सिमिलर जाएं यहाँ पे, लुक एट दिस, इसमें y की वैल्यू कितनी आ रही है, 100 अगेन. राइट, तो जिस पॉइंट पे x की वैल्यू 100 है और y की वैल्यू भी 100 है, तो दोनों ही 100-100 हो जाएंगे. क्लियर, दोनों ही 100-100 हो जाएंगे. Why I'm telling you this? Because जब हम next command line command करेंगे तो आपको पता होना चाहिए लाइन कहाँ से लेके कहाँ तक ड्रॉ करनी है. अब सपोज आपको यहाँ पे लाइन ड्रॉ करनी है इस कॉर्नर से लेके सेंटर तक, इस तरह से, ठीक है, तो ये लाइन शुरू कहाँ से हो रही है, स्टार्ट कहाँ से हो रही है, 0-0 से, और एंड कहाँ पे हो रही है, 100-100 पे. ओके, दैट्स वाई आई एम टेलिंग यू, यू शुड नो द कोऑर्डिनेट्स. तो जो पॉइंट पे हमने स्टार्ट करना है पहले उसके कोऑर्डिनेट देखने होते हैं, और जिस पॉइंट पे एंडिंग हो रही है फिर उसके भी. राइट, या सो